हेलो दोस्तों, लोग आया मैं आपके लिए एक और अमेजिंग वीडियो को लेकर। तो दोस्तों, मुझे ये जानकर बहुत ही खुशी है कि आज भी लोगों के दिल में इंसानियत बाकी है। आज हम इस वीडियो में देखेंगे कि कैसे कई लोगों ने मिलकर एक व्यक्ति की जान बचाई। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, वीडियो में देखकर आपको शायद ऐसा लग रहा होगा कि ये सभी लोग ट्रेन को धक्का मार रहे हैं या फिर ट्रेन को हिलाने की कोशिश कर रहे हैं, पर ऐसा कुछ नहीं है। यह वीडियो ऑस्ट्रेलिया के एक स्टेशन का है जिसमें यहाँ पर कुछ लोग आपको ट्रेन में चढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं, लेकिन इनमें से एक व्यक्ति का ट्रेन में चढ़ते समय पैर फिसल जाता है और व्यक्ति ट्रेन और प्लेटफॉर्म के बीच फंस जाता है। तभी वहाँ पर खड़ा एक व्यक्ति जल्दी से स्टेशन पर खड़े गार्ड को बुलाता है और वह गार्ड जल्दी से ट्रेन को रुकवा देता है। बहुत कोशिश करने के बाद भी वो व्यक्ति अपने पैर और प्लेटफॉर्म के बीच से नहीं निकाल पाता। तभी स्टेशन पर अचानक बहुत भीड़ बढ़ जाती है और वहाँ पर खड़े सभी व्यक्ति उस व्यक्ति की मदद करने के लिए तैयार हो जाते हैं। सभी मिलकर ट्रेन को धक्का देने लगते हैं और सभी के एक साथ धक्का देने से उस व्यक्ति का पैर ट्रेन और प्लेटफॉर्म के बीच से निकल जाता है। ऐसे और अमेजिंग फैक्ट के लिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।